हेलो दोस्तों, टेक्सुन में आपका स्वागत है। मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ पोटोनिक्स प्योर साउंड बार का अनबॉक्सिंग वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक काइंड इन्फॉर्मेशन आप सबको है। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब माई चैनल और घंटे वाले आइकन को क्लिक कर दीजिए। दोस्तों, जैसे कि अभी आप देख सकते हो, ये पोटोनिक्स का प्योर साउंड प्रो 3 है। तो चलिए इसे जल्दी से अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या क्या है इसके अंदर। बॉक्स को ओपन करने के बाद मुझे इसमें एक स्पीकर मिला और एक यूज़र मैनुअल मिला और एक USB चार्जर भी मिला और एक ऑक्स केबल भी मिला। चलिए इसको देख लेते हैं। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं, इसका पैकेजिंग बहुत बढ़िया है और पोटोनिक्स का लोगो भी बहुत अच्छे से दिख रहा है। ये देख सकते हैं केबल और वारंटी कार्ड। इसे ओपन कर लेते हैं। यह है USB चार्जर। तो इसका क्वालिटी मुझे इतना अच्छा नहीं लगा, बहुत पतला है। इसके साथ साथ ये ऑक्स केबल भी मिला, जिसकी मदद से आप मोबाइल से डायरेक्ट सॉन्ग प्ले कर सकते हो। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो, इसमें ब्लूटूथ 4.2 दिया गया है और 2500 mAh का एक रिचार्जेबल बैटरी भी इसमें इनबिल्ट दिया गया है। और इस साइड में पूरा इंस्ट्रक्शन दिया गया है किस तरह का यूज़ करना है। जैसे कि अभी आप देख सकते हो, इसका डिज़ाइन बहुत बढ़िया है और प्लास्टिक डिज़ाइन है ग्लास फिनिशिंग के साथ। और इसमें आपको 3 तरह का पोर्ट मिल जाता है। एक है USB पोर्ट, एक है चार्जिंग पोर्ट और एक है ऑक्स पोर्ट। तो यहाँ पोटोनिक्स का लोगो मिल जाता है और यहाँ लिखा है प्योर साउंड प्रो 3 और DC 5 वोल्ट 1 एम्पियर दिया गया है। में 3 तरह का स्पीकर मिल जाता है और पोटोनिक्स का लोगो आप देख सकते हैं किस तरह है। बीच वाला जो स्पीकर है ये एम्पलीफाई की तरह काम करता है, बाकी 2 साउंड स्पीकर है। इसके नीचे 2 स्टैंड दिया गया है। इसका क्वालिटी बहुत बढ़िया है। चलिए इसे फटाफट से ऑन कर लेते हैं। ये ऑन हो गया है। चलिए जल्दी से ब्लूटूथ सेटअप करते हैं और इसमें एक गाना बजाते हैं और चेक करते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। स्पीकर की राइट साइड में 4 तरह का बटन मिलता है। एक है मोड बटन और एक है वॉल्यूम अप बटन, वॉल्यूम डाउन बटन और वीडियो को पॉज करने के लिए एक बटन दिया गया है। तो चलिए जल्दी से इसे यूज़ कर लेते हैं।
जल्दी से इसका ब्लूटूथ सेटअप कर लेते हैं और इसके बाद मैं आपको एक सॉन्ग प्ले करके दिखा देता हूँ। लगभग सारा सेटअप हो गया है। चलिए अभी एक NCS का एक सॉन्ग प्ले करके देख लेते हैं। अभी FM चेक कर लेते हैं कि कैसा काम कर रहा है। अभी जल्दी से ऑक्स केबल को यूज़ करके देख लेते हैं कि कैसा काम करता है ऑक्स केबल। तो जैसे कि आप देख सकते हो रेडियर जूनिंग का वायरलेस गेमपैड है ये, और ये अमेजन में 1300 रुपया में अवेलेबल हो जाता है। आप चाहो तो इसे ऑर्डर कर सकते हो। चलिए इसका फीचर्स भी देख लेते हैं। जल्दी से इसका चार्जिंग केबल को चेक कर लेते हैं। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो ये कोई भी एंड्रॉयड चार्जर में चार्ज हो सकता है और इसमें 2500 mAh का इनबिल्ट बैटरी दिया गया है जो कि आधे घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। तो आज के लिए बस इतना ही था। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।